Welcome to Unify Study. Today we will discuss how to crack the gate in 15 days. We have only 15 days exam, 15 days for our exam, because from 2nd the exam will be start, and for CSID from Computer Science Department, 8th February is our exam. So let's discuss how we can crack the exam. To crack the exam, do you know how much you have to score? You have to score only 25 to 30. If you can score 25 to 30, then you can qualify the gate. I am focusing on qualify the gate because within you left only 15 days. If you are searching for how to crack gate in 15 days, इसका मतलब है आपका प्रिपरेशन उतना अच्छा नहीं है, इसलिए आप सर्च कर रहे हैं कि 15 डेज में कैसे क्रैक कर सकते हैं। अगर किसी का प्रिपरेशन अच्छा है, who are preparing well for last one year, he or she will not search on a YouTube for how to crack the exam, how to crack the gate within 15 days. So this video is for only that student who wants to qualify the exam. Okay, so go to the next slide. In gate, how many subjects are there? Please see the subject list first and marks distribution. Before attempting the exam, you have to know, आपको बहुत clear idea होना चाहिए कि कौन सा subject से कितना marks आते हैं और what I can do with that subject. First of all, you have to see the general aptitude. In general aptitude, 15 marks are coming. And उसमें क्या आता है? Math and English. Okay? If you are focusing on general aptitude and if you can solve all the previous year's question of general aptitude till I can say 2019 to 2010, okay, go backtracking, start from 2019 to 2010, then you can get score easily 10 marks. Definitely, I am telling you, because you all are from science background and general aptitude, it's not so much difficult. It's level, if agar tumko 10 ka maths bhi acche se aate hai, then you can do it. I am ensuring it, you can do it. Just see once. आप एक बार क्वेश्चन को देखिए, सॉल्व करने के लिए ट्राई कीजिए. अगर आपको नहीं आता है, देन लेट मी नो. आई एम देयर इन अन एकेडमी आल्सो, यू कैन सी माय वीडियो इन अन एकेडमी. आई एम शोइंग यू, आई एम ऑन अन एकेडमी, प्रियंका चटर्जी. प्लीज सर्च प्रियंका चटर्जी एंड यू कैन गेट माय कोर्स, दैट इज हियर. There is only one course now. आपको एक ही course दिखाई देगा. That is gate previous year's question on normalization with quick revision. आप इसको देख सकते हैं. ये normalization is very important. Normalization का इतना सारा question आप कर लेंगे और concept clear कर लेंगे, तो definitely I am telling you 2 marks will come. Every year 2 marks is coming from normalization. I am focusing on that topic only, which are very much important and which you can score easily in your exam. So please follow me on an academy. अगर आप लोग मुझे follow कर रहा है, अगर rate review कर रहा है, share कर रहा है, viewers मुझे view आ रहे, तो definitely I will make more courses. जब तक gate exam नहीं आ रहा है, मैं gate का बहुत सारा previous year's question solve कराऊंगी, जिससे आपको ग्लेट क्वालिफाई हो जाएगा. नाउ नेक्स्ट कम टू दिस स्लाइड. ओके, नेक्स्ट आई एम टेलिंग फॉर द इंजीनियरिंग मैथ्स. अब
इंजीनियरिंग मैथ्स का जितना सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है एक बार देख लीजिए, और आपको मैथ्स कितना आता है, सेमिस्टर में मैथ्स आपने कितना किया है आपको पता है। अगर आपको मैथ थोड़ा सा भी आते हैं तो जो आता है उसको प्रैक्टिस कीजिए, जो नहीं आते हैं उसके पीछे मत जाइए, उससे कोई भी फायदा नहीं होगा। जो आते हैं उसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। एंड यहाँ से तो 10 मार्क्स मेरा आ गया, ठीक है। अब बचा कितना, 15 मार्क्स, ठीक है। 15 to 20, अगर 30 ही टारगेट करो तो 20 मार्क्स चाहिए मुझे। देन प्रोग्रामिंग, वी ऑल आर फ्रॉम कंप्यूटर साइंस, एंड जब से कंप्यूटर साइंस में आई हूँ तब से प्रोग्रामिंग तो कर ही रहे हो सब लोग, तो प्रोग्रामिंग के फोकस करो। लास्ट 2019 में प्रोग्रामिंग से 10 मार्क्स आया था, 10 मार्क्स का क्वेश्चन ओनली प्रोग्रामिंग से आया था। अगर आप लोग सिर्फ प्रोग्रामिंग को सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर से तो आपको पक्का 10 मार्क्स आ जाएगा, ठीक है। देन गो फॉर द ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम में बहुत सारा चैप्टर है, लाइक प्रोसेस शेड्यूलिंग। प्रोसेस शेड्यूलिंग से आपको मिलता है हर बार 2 मार्क्स का क्वेश्चन आते हैं, एंड ऐसा भी डेडलॉक है एक चैप्टर, डेडलॉक से भी आते हैं। तो डेफिनेटली मैं कोर्स क्रिएट करूँगी इसके लिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करूँगी, उसके साथ रिविशन भी करूँगी, कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करूँगी। अन अकेडमी में प्लीज़ फॉलो मी ऑन अन अकेडमी। एंड नेक्स्ट DBMS, DBMS के लिए तो ऑलरेडी नॉर्मलाइजेशन आ गए, बाकी सब भी आएंगे। DBMS करने के बाद WMS से आपको 5 मार्क्स तो आ ही जाएगा डेफिनेटली। तो यहाँ पे आपको देखिए, यहाँ पे आपको ऑलरेडी 15 मार्क्स आ गए, 15 to 20 मार्क्स इसमें से ही आ गए, ठीक है। इसके बाद है डिजिटल लॉजिक। डिजिटल लॉजिक से इतना सारा चैप्टर है जिसमें नंबर सिस्टम है, मल्टीप्लेक्सर एक चैप्टर है। ये सब चैप्टर से हर बार क्वेश्चन आते हैं। आई विल डिस्कस एंड आई विल अपलोड अनदर कोर्स फॉर डिजिटल लॉजिक प्रीवियस ईयर्स ऑल्सो, एंड ऐसा ही कोर्स अपलोड करेंगे जो बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। डेफिनेटली विल गेट ए क्वेश्चन इन योर एग्जाम फ्रॉम दैट चैप्टर, एंड यू कैन स्कोर द फुल मार्क्स। आई एम रिपीटेटिंग, आई एम टेलिंग यू, प्लीज़ फॉलो मी एंड प्लीज़ शेयर इट विथ योर फ्रेंड। इफ़ यू एंड योर फ्रेंड वॉन्ट्स टू क्रैक द गेट दिस टाइम, 2020 गेट। कंपाइलर भी एक चैप्टर है, इसमें से भी बहुत ईजी क्वेश्चन आते हैं। एंड ये 3 जो चैप्टर है ये थोड़ा डिफिकल्ट है, इसमें अगर आपका कमेंट है तो आप देख सकते हैं, अगर नहीं है तो इसमें अभी फोकस करने के कोई फ़ायदा नहीं है। कंप्यूटर नेटवर्क में भी कुछ इजी चैप्टर है, डेफिनेटली आई विल अपलोड द कोर्स। लाइक सबनेटिंग, सबनेटिंग एक चैप्टर है जिसमें से बहुत सारा क्वेश्चन आते हैं। सो ये सब अगर आप लोग कर लेंगे मेरे साथ ये 15 डेज में अन अकेडमी को फॉलो करके, देन डेफिनेटली यू कैन क्रैक द गेट दिस टाइम। सो प्लीज़ फॉलो मी, प्लीज़ फॉलो माई कोर्सेस ऑन अन अकेडमी। दिस इज़ माई प्रोफाइल, यू कैन सी दिस इज़ माई प्रोफाइल, जस्ट सर्च फॉर प्रियंका चैटर्जी। माई नेम इज़ प्रियंका चैटर्जी, आई एम UGC नेट क्वालिफाइड, 5 ईयर्स इंडस्ट्री एक्सपीरियंस, MCA, BSc ऑनर्स इन कंप्यूटर साइंस। थैंक यू सो मच।